वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। आज बात करेंगे एक छोटा एमपी प्लेयर के बारे में जो 12 वोल्ट और 16 वोल्ट से ऑपरेट होता है। LTP 3110D2 का बोर्ड है। आईसी पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। इसके पीछे लिखा हुआ है 15 वाट प्लस 15 वाट CA 3110। इसके पीछे कुछ कनेक्शन आपको दिखा देता हूँ। ये जो इधर पे लिखा हुआ है एल आउट, ये लेफ्ट स्पीकर का आउटपुट चैनल है, ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है। और इसका जो राइट चैनल का आउटपुट है वो भी बिल्कुल सेम ही है, उसके भी बाएं तरफ पॉजिटिव है और दाएं तरफ नेगेटिव है। इस पे आप 8 ओम का लोड दे सकते हो। 15 वाट आपको आउटपुट मिलेगा अगर इस पे आप 16 वोल्ट की पावर सप्लाई देते हो तो। लेकिन इस पे लिखा हुआ है DC 8 वोल्ट से लेकर 24 वोल्ट, मतलब कि ये 8 वोल्ट से चालू हो जाता है और 24 वोल्ट तक इसका मैक्सिमम रेंज है। मैक्सिमम इसको आप 24 वोल्ट दे सकते हो। इसका पॉजिटिव और नेगेटिव साफ सुथरा लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। बोर्ड को घुमा लेता हूँ, इधर आप देख सकते हो L G N D और R लिखा हुआ है। ये ऑडियो इनपुट है, लेफ्ट चैनल, ग्राउंड और राइट चैनल। यहाँ पर आपको ऑडियो इनपुट देना है। बोर्ड में ज़्यादा कुछ नहीं है। और यहाँ पर जो DC सप्लाई लगेगा उस पर एक डायोड लगा हुआ है और एक LED दिया गया है जो रेड कलर की है। 12 वोल्ट 2 एम्पियर या फिर 2.5 एम्पियर आप दे सकते हो, इससे ज़्यादा पावर की ज़रूरत नहीं है। छोटे मोटे स्पीकर बॉक्स बनाना चाह रहे हो तो इसको आप काम में ले सकते हो। इसमें बेस ट्रबल सब कुछ बैलेंस में रहता है। खाली एक पोटेंशियल मीटर लगाना है वॉल्यूम के लिए, चाहो तो लगा सकते हो, या फिर कोई भी ब्लूटूथ रिसीवर अगर इस पर आप जोड़ दोगे तो भी चल जाएगा। साउंड वॉल्यूम ये सब तो मोबाइल से ही कंट्रोल हो जाता है, तो फिर एक ब्लूटूथ रिसीवर ही लगाइए, अच्छा रहेगा। तो फिर इसमें कुछ कनेक्शन कर लेता हूँ मैं। इस बोर्ड में मैंने सारे मेल सॉकेट लगा दिया, 2 स्पीकर के लिए लगाया, एक पावर के लिए और एक ऑडियो इनपुट के लिए। ऐसा करने से कनेक्शन करने में ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होती है, खाली फीमेल सॉकेट लगा देना है। अगर कभी कभार ऐसा हुआ कि खोलना पड़े तो आपको सोल्डरिंग हटाना पड़ता है, इसमें आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, बोर्ड के साथ ही रहेगा। और मेरे पास ये ब्लूटूथ रिसीवर है 5 पिन का। इसमें पावर के लिए मैंने जो बैटरी यूज़ करूँगा वो 3.7 वोल्ट का है, वो मैंने जोड़ दिया। और इसका ऑडियो इनपुट मैं बोर्ड पे लगा दूंगा। अभी तो ब्लूटूथ रिसीवर ऑन है क्योंकि बैटरी जोड़ दिया मैंने, वहाँ पर कोई स्विच नहीं है। अब इस बोर्ड के जो पावर है वो जोड़ देता हूँ। पावर का जो सॉकेट है इसको मैं दिखा दूंगा कितना वोल्ट मैं इस पे यूज़ करूँगा। मैं अभी लगा देता हूँ। इस पर मैं 2 स्पीकर लगाऊंगा। एक है सैटेलाइट स्पीकर 8 ओम 40 वाट पीक पावर है, इसका रिव्यू वीडियो है मेरे चैनल में, जाके आप देख सकते हो। ये मैं एक पिन पे जोड़ दूंगा। और जो एक दूसरा ऊपर पड़ा है, ये ऊपर है, स्वीटन का ही है, 4 ओम 20 वाट का, इसको भी लगाऊंगा। कैसा पावर है पता चलेगा, ऊपर लगाना सही रहेगा या फिर सैटेलाइट स्पीकर, वो भी देख लेंगे आप, आपको बता भी दूंगा मैं। और इसका पावर मैं दिखा देता हूँ। इसमें जो पावर यूज़ करूँगा वो है 12 वोल्ट 5 एम्पियर। मेरे पास 3 एम्पियर का एक था SMPS, वो ख़राब हो चुका है, इसीलिए इसको काम में लूँगा। लेकिन आप 12 वोल्ट 3 एम्पियर यूज करें या फिर 2 एम्पियर, ज़्यादा पावर इसको नहीं चाहिए। ये बोर्ड 12 वोल्ट पर 10 वाट देता है। अगर आपको ज़्यादा आउटपुट चाहिए जैसे कि 15 वाट तो फिर आपको 16 वोल्ट का पावर सप्लाई यूज़ करना पड़ेगा। मैं अभी इसको पावर दूंगा बोर्ड से। ब्लूटूथ रिसीवर तो ऑन है। एमपी प्लेयर बोर्ड पे पावर देना है, वो जो एडाप्टर मैं यूज़ करूंगा उसको मैं बोर्ड के साथ कनेक्ट कर दूंगा, फिर पावर ऑन करूंगा तो गाना चालू हो जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरा चैनल अभी तो छोटा है, इसको ग्रो करना है, ये सब आप लोगों के हाथ में है, तो थोड़ा मुझे भी सपोर्ट कीजिए। बोर्ड का पावर ऑन कर दिया, गाना सुनते रहिए।
बिना एनक्लोज़र के ये इतना लाउड बज रहा था। एनक्लोज़र होता तो और भी अच्छा लगता। आप 20 वाट का ऊपर ही यूज़ कीजिए, 40 वाट का सैटेलाइट स्पीकर, उसके लिए तो इस बोर्ड में पावर थोड़ा कम है। और वीडियो पूरा देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।